दुनिया में कुछ ऐसे सांप हैं जिनका नाम सुनते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सबसे पहले आता है इनलैंड टाइपन, जिसे दुनिया का सबसे जहरीला सांप माना जाता है। इसके बाद ब्लैक माम्बा, जो इतनी तेज है कि इंसान भाग भी नहीं सकता। समुद्र में मिलने वाला सी स्नेक भी बेहद जहरीला होता है, लेकिन कम ही दिखता है। भारत का किंग कोबरा, जो एक ही काट में हाथी तक को मार सकता है। इन सांपों से दूरी ही सबसे बड़ी सुरक्षा है। ऐसे और खौफनाक रहस्यों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।